Warm welcome to all the media friends here. My name is Chanchal Gangadharan. I handle the marketing and the PR at Indalmani. So it's a pleasure to be here on this auspicious occasion of Akshaya Tritiya to launch our operations in Gujarat. In fact, as many of you may know who had come for our previous meeting, the very same venue in January, where we had said that we will soon be coming to Gujarat, and I think we've kept our promise without too much of a delay. In fact, Gujarat is the first state that we are entering into during this financial year, and it's a very proud moment for us that it's our 300th branch that we are opening here today. And coincidentally, we are opening 5 branches on the same day. In fact, the inaugurations are formally over. You might have noticed earlier that we had displayed the invite. So it was the auspicious time started from 9:30 a.m. onwards. So we have our chairman, who is also in the city, has inaugurated the 300th branch at Naroda. And we are also inaugurating other branches at Dholka, Nikaur, Hirabad in Surat, and Balasinaur. So these are the 5 branches that we are opening, but there are other big plans we have for this wonderful state of Gujarat. As you know, Gujarat is known for its industry, its nature, innovation, and a lot of business potential. So we are looking forward to a very exciting journey in this state, and this is the reason we are here and conducting and meeting with all of you. We look forward to working very closely with the local community and also contributing to the state's financial prosperity and progress. So once again, we're very delighted to be here today. And now I'd like to invite my ED and CEO, Mr. Umesh Mohanan, to take you through a very brief presentation about our company, and followed which, you know, he can answer any of your questions. Thank you very much. Namaskar and good morning. नमस्कार एंड मॉर्निंग. आप में से कई लोग हम आपस में मिल चुके लास्ट फरवरी में, और जो लोग हमें नहीं मिल चुके अभी तक और हम आपस में नहीं मिले हो, उसके उन लोग के लिए मैं एक इंट्रोडक्शन देता हूँ. मेरा नाम उमेश मोहन है, मैं कंपनी का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और सीईओ. तो इज एवरीबॉडी ओके विद इंग्लिश और हिंदी, व्हाटएवर आपको जो कंफर्टेबल लगे. अच्छा, मेरे लिए कंफर्टेबल मलयालम है. मैं बात कर रहा था. आई कैन अंडरस्टैंड. सो आई जस्ट गो ऑन इन हिंदी और इंग्लिश, एनीथिंग. आई एम कन्वर्स, आई एम ओके विद बोथ द लैंग्वेजेस. सो फील फ्री टू शूट आउट क्वेश्चंस एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम इन एनी लैंग्वेज पॉसिबल एक्सेप्ट गुजराती. इन इंग्लिश एंड हिंदी आई एम फाइन. तो जिन लोग हम आपस में नहीं मिले, उन लोग के लिए मैं फिर से इंट्रोडक्शन करवाता हूँ. मेरा मैं उमेश मोहन, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एंड सीईओ की ऑर्गेनाइजेशन. एंड जिन लोग को हम पहले नहीं मिले थे, हम एक छोटा प्रेजेंटेशन दिखाना चाहते हैं. और जिन लोग को हम पहले फरवरी, लास्ट फरवरी में इधर मिले थे, जो हमारे रोड शो के वक्त, उन लोग को हमारे प्रोग्रेस के बारे में बताना चाहते हैं ये प्रेजेंटेशन के जरिए से. सो दिस कंपनी वॉज बीन फाउंडेड बाई माई ग्रैंड फादर, who was the first pilot of Bharat Airways, which was erstwhile being merged to form the Indian Airlines. And he flew the aircrafts of the first Prime Minister too. And then later on, he joined Tata Tea, and then later he moved to the Middle East. And then when he came back here, जब वो वापस गांव आ गया, तो हमारा छोटा गांव है पालाघाट बोल के, केरला में. उन लोग का प्लांटेशन और एग्रीकल्चर था, खानदानी प्रॉपर्टीज था. वो संभालने के लिए वो वापस आ गया, और उनको ये पता चला कि एक फिनेंशियल लास्ट माइल डिस्कनेक्ट है. तो उन्होंने फिनेंस बिजनेस ऐसे शुरू किया, जैसे वेज एडवांसिंग अपने डोमेस्टिक लेबर लोग के लिए. एंड दैट रिजल्टेड इन इंडलमनी एक्चुअली. एंड
टिल 2011 ऐसे ही चला हम, सिर्फ हमारे डोमेस्टिक लेबर के फाइनेंस सपोर्ट करके और उसका वेजेस एडवांस करके। और 2011 जब दादाजी गुजर गए तो मैंने और मेरे पिताजी ने जॉइंटली सोच के ये सोचा कि हम एक क्यों ना ये फाइनेंस बिजनेस को क्यों थोड़ा सीरियसली परस्यू करें। एंड इन 2011-12 वी टुक एन आरबीआई लाइसेंस अंडर द एनबीएफसी, और उस वक्त गोल्ड लोन कंपनी के लिए बहुत बुरा था। ये जो ये मैंने लास्ट फ्यू मंथ्स पहले दोहराया था, मैं छोटे छोटे लफ्जों में अभी बोल रहा हूँ, उस समय बहुत बुरा था गोल्ड लोन कंपनियों के लिए। इसीलिए हमें बहुत कुछ सीखने के लिए मौका मिला कि क्या कुछ नहीं करना चाहिए। हमारे प्रेडिसेसर लोगों से सब कुछ ये सीखने के लिए ये मौका मिला कि क्या कुछ नहीं करना चाहिए, क्या क्या कैसे करना चाहिए। इसीलिए हमने एक कंपनी को ऐसे डिजाइन किया जो बाकी कंपनियों की तरह गोल्ड लोन ही देते हैं मगर थोड़े अलग तरफ से। सो व्हाट वी से इज दैट वी डू द सेम थिंग्स इन अ वेरी डिफरेंट मैनर, एंड वो प्रैक्टिस एंड वो प्रिंसिपल हमारे प्रैक्टिस में लेके आया है, हमने एग्जीक्यूट करके दिखाया है, इसीलिए हमारा बहुत फास्ट ग्रोथ अभी हुआ है। एंड इफ यू सी 2013 we came in with the RBI license, and 2015 we entered the Tamil Nadu market with CRISIL credit rating starting. We're still being rated by CRISIL and rated BBB minus in 2016. 2018 we entered the Karnataka market. 2019 we entered the Telangana Andhra Pradesh market. 20% organized sector cover kiya hai, baki fir bhi 65% hai. To market mein aur jagah hai aur players ke liye, hame bhi nahi और नए प्लेयर्स आए तो भी जगह है। एंड गोल्ड लोन इज इट मेक्स अ लॉट ऑफ इकोनॉमिक सेंस एट द एंड ऑफ द डे। अगर हम सोचे जाए तो हमारे कवर्ड में जो गोल्ड रखा है वो हमारे इकोनॉमी के लिए कुछ फायदा नहीं है, इट्स अ डेड एसेट। मगर गोल्ड लोन कंपनी के जरिए से जब उसका मोनेटाइजेशन होता है तो कैश बैक टू इकोनॉमी आ जाता है। सो दिस इज लाइक एन इकोनॉमिक प्रोपल्शन फॉर द कंट्रीज इकोनॉमी। एंड गुजरात being quite vibrant enough has been said, with the industrialization and a lot of activities in trade and commerce coming in, there's a lot of cash requirement, and gold loan is the fastest cash liquidation process can happen in the part of the globe. You don't get a credit available in 3 to 4 minutes or 5 to 6 minutes in any part of the globe by any form of means. So that is the opportunity what we see. Or can we say that जितना कॉस्ट ऑफ लिविंग बढ़ेगा उतना गोल्ड लोन का प्रोपोर्शन बिजनेस बढ़ेगा? कॉस्ट ऑफ लिविंग एक ही फैक्टर है। कॉस्ट ऑफ लिविंग इज वन अमंग द मेनी फैक्टर्स। कॉस्ट ऑफ लिविंग अलोन एक फैक्टर नहीं है, उससे ज्यादा हमें बिजनेस प्रोपल्शन भी चाहिए। रीपेमेंट के लिए बिजनेस प्रोपल्शन चाहिए। अगर ऐसा नहीं हुआ तो बिल्कुल श्रीलंका की तरह होगा। श्रीलंका में जितना गोल्ड लोन कंपनी है मुट्ठी भरी कंपनी है उधर, मगर जितने भी कंपनी है सब लोग का गोल्ड ऑक्शन में जा रहा है पिछले 2-3 साल से, क्योंकि उधर इकोनॉमिक प्रोपल्शन नहीं हो रहा है। इधर इकोनॉमिक प्रोपल्शन हो रहा है, इकोनॉमिक प्रोपल्शन होने की वजह से कॉस्ट ऑफ स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ रहा है। तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ रहा है तो वो भी एक फैक्टर है जो कैश रिक्वायरमेंट के लिए, जब इकोनॉमिक प्रोपल्शन हो रहा है वो भी एक फैक्टर है कैश रिक्वायरमेंट के लिए। सो एवरीथिंग एक्चुअली कॉन्ट्रीब्यूट्स टुगेदर। Yes, ma'am. One is, where are you doing the best and why? Secondly, what over the years, what is the type of gold that you receive, in what form? See, as per the RBI norms, we are supposed to receive only gold in the jewelry format. Okay, so we receive only gold in the jewelry format, and we have devised a new scheme where we finance gold bonds also, which is actually allowed as per the statutory norms, but financing gold in the bullion form is not allowed. So that is one. And number two, in terms of best performance, if you ask me state wise, the best performing branch currently is Karnataka, and the second best performing state for us is Orissa, where I feel that within 1 year time Orissa will be taking up the top number one spot in terms of our business. See, that is again promising business, the economic propulsion which is happening over there. Recently जो price rise हो रहा है gold में, तो उसको आप एक opportunity समझ रहे हैं या फिर challenge समझ रहे हैं? देखिए opportunity
जो प्लज रखने के लिए आते हैं उन लोग के लिए अपॉर्चुनिटी है, उन लोग के लिए सबसे बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है क्योंकि पर ग्राम यील्ड बढ़ेगा। सो फॉर योर रिक्वायरमेंट, अगर आपको 50,000 का रिक्वायरमेंट है या 2,00,000 का रिक्वायरमेंट या 3,00,000 का रिक्वायरमेंट है, जो प्राइस बढ़ने से पहले जितना गोल्ड आप चाहिए थे इस प्लज करने के लिए उतना गोल्ड नहीं चाहिए, क्वांटिटी कम हो जाएगा। सो इट विल बी गोइंग टू बी बेटर यूटिलाइजेशन। अगर हमारे हिसाब से देखें, हमारे कंपनी में ये खूबियत है कि हम कुछ मार्क टू मार्केट वॉच पैरामीटर्स लगा हुआ है, जिसे हमारा ऑक्शन प्रोसेस, इंटरेस्ट प्रोसेस सब कुछ होता है। वी डोंट प्ले इन वोलेटिलिटी ऑफ द प्राइसेस। बहुत सारे हमारे कॉम्पिटिटर लोग हैं जो वोलेटिलिटी ऑफ प्राइसेस में खेल के वो उधर भी प्रॉफिट बनाते हैं, मगर हमारे लिए ऑक्शन लास्ट ऑप्शन है, क्योंकि हमारा ये बिलीफ है कि अगर ऑप्शन किया जाए तो कस्टमर लॉस्ट है। हम हमारे कस्टमर के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशन में रहना चाहते हैं, इसीलिए कस्टमर को हैंड होल्ड करके वो एंड ऑफ टेन्योर तक लेके जाना चाहते हैं। इसीलिए गोल्ड प्राइस हमारे फ्लक्चुएशन कुछ नहीं का, हम हमारे प्रॉफिट गोल्ड प्राइस फ्लक्चुएशन में नहीं रखते, मगर कस्टमर के एडवांटेज में बना देते हैं। अगर प्लज रखने के बाद गोल्ड प्राइस बढ़ गया तो आप टॉपअप ले सकते हो, क्योंकि हमने हमारा प्रोडक्ट ऐसे कस्टमर के ऊपर डिजाइन किया है जैसे वो ऑप्शन में ना जाए, उसको बहुत मौका है ये वापस लेने के लिए या उसको एक्टिव रखने के लिए, सब कुछ मौका दिया है। एंड ऑल विद इन द नॉर्म्स ऑफ द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। Remember, we have monthly auctions. We are supposed to do monthly auctions. As I say, I reiterate the word which I said, auction is our last option. We have certain norms to be followed by the RBI, where we are supposed to take care of auctions on timely basis in terms of when comes NP and all these things. So we have certain notice periods, parameters, moving into the taluk level, making announcements and all these things. So many parameters has to be met. And as you know from the recent media releases and what the actions they've been taking on gold loan companies, RBI is very strict upon the auction process. They go in threadbare details. But here on the flip side, what we do is that we try to handhold the customer and make him survive through the complete life cycle, and we try to ensure our level best ki unka sona, unka jewelry unke paas hi jaye. Percentage of it, like what you receive and what you auction? Auction, madam, less than 2%.